जो हमने बताया है बजाज का पेडेस्टल फैन बनाया है, उसका एक छोटा फैन, ठीक। ये भी पेडेस्टल ही है लेकिन छोटा पेडेस्टल है। अब इसको कैसे असेंबल करना है इसके बारे में हम आपको बताते हैं। वो पेडेस्टल बड़ा वाला था, ये छोटा वाला है। अब इसके बारे में हम आपको बताते हैं कैसे इसको असेंबल करना है और इसको कैसे असेंबल करना है, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे थल्ली बांधेंगे। थल्ली क्या है, ये लाख पर आता है, 1 2 3, ये लाख पर आता है, ठीक। ये लाख टूट गया तो फिर ये रुकेगा नहीं, ये 3 लाख पर आता है, ठीक है ना दोस्तों। ध्यान देखिए, ध्यान से देखिएगा। लाख 1 2 3, ये लाख पर आता है। इसमें भी दिखा दें आपको, देखिए 1 2 और 3, ये लाख पर आता है। स्क्रू पर नहीं रहता, बिना स्क्रू का है, ये लाख पर आता है, ठीक। सबसे पहले हम इसको बैठाते हैं, आगे वाला हिस्सा बैठाएंगे, ठीक। आगे वाला हिस्सा बैठाएंगे तो ये दोनों अपने आप बैठ जाएगा, ठीक। देखिए दोस्तों, 1 2 3 लाख बैठ, इसको बैठाएंगे तो ये दोनों अपने आप बैठ जाएगा, ठीक। ये हमारा आगे का हिस्सा, थल्ली नीचे का बैठ गया, ओके, ठीक। ओके हो गया, ठीक। अब इसको हम क्या करेंगे, इसका जाली कसेंगे। जाली कैसे कसते हैं, जिस तरह सेम टू सेम, जिस तरह बड़े वाले पेडेस्टल में हमने कसा है, सेम टू सेम उसी तरह इसका भी जाली कसा जाएगा, ठीक। सेम टू सेम वही है, फर्क यही है, ये छोटा है, वो बड़ा पेडेस्टल था, ये छोटा पेडेस्टल, ठीक। सबसे पहले हम क्या करेंगे, मोटर वाला हिस्सा कसेंगे। मोटर वाला हिस्सा कैसे कसेंगे उसके बारे में हम बताएंगे। सबसे पहले हम जाली कर देंगे, ठीक। जाली लगा देंगे, हमारा जाली लग गया। अब ये रुकेगा कैसे, इसके लिए एक कंपनी ने एक प्लास्टिक का नट बनाई है, ठीक। देख लीजिए, प्लास्टिक का, ठीक है ना, प्लास्टिक का नट है, ठीक। इसको सीधा कसेंगे, सीधा, ठीक। सीधा कसेंगे तभी ये कसा पाएगा, ठीक। देखिए ये टाइट हो गया, टाइट हो गया, ठीक। ये हमारा मोटर सही है, मोटर फ्री है, ठीक है। ये हमारा टाइट हो गया, ठीक। अब इसका पंखी हम कसेंगे। पंखी सेम वही है, इसी वही पंखी। देखिए इसमें भी अगर इधर से कसते हैं तो हमारा पंखी कभी रुकेगा नहीं, निकल भी सकता है, टूट भी सकता है, ठीक। और इधर से कसेंगे ये सही है, क्योंकि देखिए इसमें घाट बना हुआ है, एकदम सेम से वही पंखी है, घाट बना हुआ है, ठीक। घाट बना हुआ है, इसमें भी देखिए पिन लगा हुआ है, इसी पिन में जाके घाट बैठ जाएगा, ठीक। देखिए इस तरह हम बैठाते हैं, देखिए बैठ गया, ठीक। इसका जो देखिए इसका भी नट प्लास्टिक का ही है, ठीक। दोस्तों ये ज़्यादातर बजाज वाले ज़्यादा फैशनेबल जितने भी पंखे रहेंगे वो ज़्यादातर प्लास्टिक का ही आइटम रहेंगे, क्योंकि वो जल्दी सड़ता भी नहीं है, ख़राब भी नहीं होता, ठीक। दोस्तों देखिए इसको कैसे कसना है, ये सीधा नहीं टाइट होगा, ठीक। सीधा कभी भी टाइट नहीं होगा, कितना वो टाइट करेंगे सीधा टाइट कभी नहीं होगा, ठीक। सीधा खुलेगा, ठीक। इसको उल्टा टाइट करेंगे तभी टाइट हो पाएगा। देखिए उल्टा टाइट हो गया, ठीक। सीधा कभी नहीं टाइट होगा ये, ठीक। देखिए हमारा पंखा एकदम फ्री है, चल रहा है, ठीक। अब इसका एक हिस्सा और रह गया है, आगे का जाली। आगे का जाली देखिए ये, ठीक। अब इसको भी सेम टू सेम वैसे ही कसना है। देखिए ये बजाज जो लिखा है सीधा होनी चाहिए, देखिए बजाज मीडिया हो सीधा होनी चाहिए, ठीक। दोस्तों इसको भी कसने के लिए सेम टू सेम वही सिस्टम है। इसको लगाएंगे, इसका कवर, लाक, जिसको लाक बोलते हैं। बहुत से पंखा आपने देखा होगा, लेकिन बजाज बिल्कुल अलग पंखा देता है, अलग टाइप का, अलग। देखिए सही है, देखिए दोस्तों बिल्कुल हमारा पंखा एकदम ओके हो रहा है। अभी इसको हम चालू करके दिखाएंगे आपको। देखिए इसको पेचकस से कस लेंगे, ठीक। पेचकस से इसको हम टाइट कर लेंगे, इसको ड्राइवर ही बोलते हैं, इसको ड्राइवर से हम टाइट कर दिए, ठीक। टाइट कर दिए, ये हमारा पंखा असम्बल होकर तैयार हो गया, ठीक। ये हमारा छोटा पेडेस्टल बन के तैयार हो गया। अब इसको चालू कैसे करेंगे, चालू करके भी चेक कर लेते हैं, पता नहीं मोटर सही है कि खराब है, बांध के नया। अब इसको चालू करने के लिए हम आप सबसे पहले एक बोर्ड रखेंगे अपने पास, ठीक। इस बोर्ड में प्लग को लगाएंगे,
प्लग लगा दिए, प्लग लग गया, पंखा नहीं चल रहा है, बटन दिया है, 1 नंबर। इसका मतलब हमारा पंखा सही है। देखिए घूम रहा है। इसको हम अस्थाई के लिए इसको ऊपर कर लेंगे, ठीक। ये हमारा अस्थाई पंखा हो गया, ठीक। 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर। इसका मतलब ये पंखा सही है, 3 नंबर, ठीक। ये हमारा चल रहा है, प्रेस कर दिए, ऊपर कर दिए, अस्थाई हो गया। अगर इसको चारों तरफ घुमाना है तो इसको नीचे डाल दीजिए। ये हमारा चारों तरफ, देखिए दोनों तरफ घूम रहा है ना, चारों तरफ घूमने दीजिए, सही है ना, घूम रहा है ना। देखिए ये हमारा छोटा पेडेस्टल हो गया, तो हमारा बड़ा पेडेस्टल हो गया। दोस्तों ऐसे ही हमारा चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए।